यार मेरे को बात बताओ, जब तुम ऐसे कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाते हो कि दिल में दर्द हो रहा है तो उसको तुम बोलते हो फ्री में आप इलाज कर दो, ऐसे थोड़ी होता है यार। और मैं एक कंपनी में काम कर रही थी बहुत कम टाइम के लिए, तो वहाँ वो डूड बिजनेस चला रहा था जहाँ वो बोलता था कि हम लोग उनको बोलेंगे 4 थेरेपी सेशंस फॉर फ्री। मैंने अगर वो 4 में हील हो गया वापस थोड़ी आएगा मेरे पास, तो फिर मेरे को ऐसे थोड़ा अगेंस्ट हूँ मैं। कॉन्फिडेंस देख रहे हो, 4 में तो कर ही दूंगी मैं हील। रिटेंशन 0। Indecisive FM. Fem.